ਬਿਜੀ ਲੈਂਸ ਆਫ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਮੇ ਨੌ ਜਗ੍ਹਾ ਔਰ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਮੇ 25 ਜਗ੍ਹਾ ਪੇ ਰੇਟ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਮੇ ਮਜੀਠੀਆ ਜੀ ਵੀ ਵੀ ਤੇ ਤੋ ਦੇਖਿਏ ਜੇ ਜੋ ਡਰਗ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਜਦ ਬੀਜੇਪੀ ਕਾਲੀ ਦਲ ਕੀ ਸਰਕਾਰ ਥੀ ਤਬ ਕਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਆ ਥਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮੇਂ ਚ ਹੀ ਕਈ ਡਰਗ ਤਸਕਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਜੀਠੀਆ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦਿੱਤੀ पर बीजेपी अकाली सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं की तो बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह जी उसके बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह जी जब पंजाब में चोन लड़ने के लिए आए तो उन्होंने हाथ में गुटका साफ फटके बोला था कि मैं नशा तस्करों को और ढड़ वालों को सबको अंदर डाल दूंगा उन्होंने कुछ नहीं किया और पांच साल ये तमाशा चलता रहा आपके मीडिया चैनलों में न्यूज पेपरों में कि चाचा भतीजे की सरकार है मजीठिया जी उनको चाचा बोलते थे तो हमने तो वही वादा किया था पंजाब के लोगों के साथ कि हम करेंगे ड्रग वालों के खिलाफ कार्रवाई जैसे हमने जोध नशों के विरोध शुरू किया था उसका मतलब यह सर उसमें कोई भी आदमी है कोई बड़े छोटे का सवाल नहीं है। कोई, भी है कोई भी हो कोई भी किसी पद में हो किसी पार्टी में हो किसे सरकारी पे हो कोई आम आदमी हो सर उसको माफ नहीं करेंगे जिन्होंने पंजाब के हजारों लाखों नौजवानों को इस नशे की डल दल, दल में धक्का और मौत के मुंह में डाला सर आज इतना इतना बड़ा सुनो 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 जब हमने युद्ध नशे के बदल शुरू किया तो जे लोग बोल रहे थे कि देखो जी गरीब लोगों के घरों में जाते हैं बड़े बड़े लोगों के घर में नहीं जाते तो क्या बोलते थे सरदार भगवंत सिंह मान के रुक जाओ हम हर हर के पास जाएंगे हम अपने प्रूफ और कर रहे हैं हर के पास जाएंगे और जो भी आदमी नशे में इस धंधे में लगा था जिसने ये धंधा किया है जो धंधा कर रहा है उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे सर ताजे कार्रवाई तो ये आपको पूरे सबूत है, है। बिल्कुल बिल्कुल आपने बिना सबूत जाते नहीं तो बिना सबूत से हम कहीं जाते ही नहीं किसी को नजायत तंग नहीं करते ना हमने ना हमारा टीचा है कि झूठे केसों में लोगों को बसाना हमारा टीचा है सर के नशा जिन लोगों ने पंजाब में लंदा नशे में जिन लोगों ने पंजाब को बदनाम किया वो उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करनी ही करनी विजिलेंस और पुलिस ने ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨੇ ਨੌ ਜਗ੍ਹਾ ਔਰ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਮੇ 25 ਜਗ੍ਹਾ ਪੇ ਰੇਟ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਮੇ ਮਜੀਠੀਆ ਜੀ ਵੀ ਵੀ ਤੇ ਤੋ ਦੇਖਿਏ ਜੇ ਜੋ ਡਰਗ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਜਦ ਬੀਜੇਪੀ ਕਾਲੀ ਦਲ ਕੀ ਸਰਕਾਰ ਥੀ ਤਬ ਕਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਆ ਥਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮੇਂ ਚ ਹੀ ਕਈ ਡਰਗ ਤਸਕਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਜੀਠੀਆ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦਿੱਤੀ पर बीजेपी अकाली सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं की ओर तो बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह जी उसके बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह जी जब पंजाब में चोन लड़ने के लिए आए तो उन्होंने हाथ में गुटका साफ फटके बोला था कि मैं नशा तस्करों को और ढड़ वालों को सबको अंदर डाल दूंगा उन्होंने कुछ नहीं किया और पांच साल ये तमाशा चलता रहा आपके मीडिया चैनलों में न्यूज पेपरों में कि जे भतीजे की सरकार है मजीठिया जी उनको चाचा बोलते थे तो हमने तो वही वादा किया था पंजाब के लोगों के साथ कि हम करेंगे ड्रग वालों के खिलाफ कार्रवाई जैसे हमने जोध नशों के विरोध शुरू किया था तो उसका मतलब यह सर उसमें कोई भी आदमी है कोई बड़े छोटे का सवाल नहीं है कोई, भी है कोई भी हो कोई भी किसी पद में हो किसी पार्टी में हो किसे सरकारी पे हो कोई आम आदमी हो सर उसको माफ नहीं करेंगे जिन्होंने पंजाब के हजारों लाखों नौजवानों को इस नशे की डल दल, दल में धक्का और मौत के मुंह में डाला सर आज इतना इतना, इतना बड़ा सुनो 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 जब हमने युद्ध नशे के बदल शुरू किया तो जे लोग बोल रहे थे कि देखो जी गरीब लोगों के घरों में जाते हैं बड़े बड़े लोगों के घर में नहीं जाते तो क्या बोलते थे सरदार भगवंत सिंह मान के रुक जाओ हम हर हर के पास जाएंगे हम अपने प्रूफ कर रहे हैं हर के पास जाएंगे और जो भी आदमी नशे में इस धंधे में लगा था जिसने ये धंधा किया है जो धंधा कर रहा है उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे सर ताजे कार्रवाई तो आपको है। ये आपको पूरे सबूत है बिल्कुल बिल्कुल सबूत से जाते नहीं भाई हम तो जाते ही नहीं बिना सबूत से हम कहीं जाते ही नहीं किसी को नजायत तंग नहीं करते ना हमने ना हमारा टीचा है कि झूठे केसों में लोगों को बसाना है हमारा टीचा है सर के नशा जिन लोगों ने पंजाब में लिया नशे में जिन लोगों ने पंजाब को बदनाम किया वो उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करनी करनी